सर के कौन गाड़ी थे लोग को ध्यान ही नहीं देता। रखा है देखा रख ले बैग नहीं देख ले तो सही है ना गिरे लो अच्छा चला वहीं रखो। वो मेरा कैमरा मैन पीछे हो गया यार। अबे यार कैमरा मैन भाई पीछे छूट गया यार, अब क्या करें भाई, बाइक रोकनी पड़ेगी क्या। कैमरामैन पीछे रह गया भाई। ये जा रहा है यार भाई, मज़ा तो आ रहा है यार, वीडियो बनाने में मज़ा तो आ रहा है। देखते भी शूट जैसे होता है, 0.6 का शूट कर रहे हैं 0.6 अभी फिलहाल में 0.6 लगा हुआ है, देखते हैं क्वालिटी कैसी देता है ये। लेकिन पब्लिक रिएक्शन खतरनाक आ रहा है भाई। यहाँ से मोड़ना को राइट जाना है तो पब्लिक रिएक्शन तो खतरनाक है। और मेरी आवाज़ ना माइक से नहीं सुन रही है, ठीक है, फ़ोन से ही आ रही है, जो भी आवाज़ आ रही है। और मैंने थोड़ा सा हेलमेट का ना खोल रखा ग्लास, थोड़ा सा कहीं रुक के देखते हैं वीडियो कैसा आ रहा है इसका। मेरा असिस्टेंट आगे चल रहा है ये वाला।
लागत है? सही लागत है नहीं? आगे चला। पब्लिक में रिएक्शन तो है, खतरनाक वाला रिएक्शन। भाई सारे बंदे पलट पलट देते हैं, कुछ थोड़ा सा नर्वस अच्छा फील हो रहा है। भाई है तो फील करें, ठीक है। चालू कर दो, तुम बोलो चालू करना चाहते हो तो अपना होता है, कोशिश करो। थोड़ी बहुत शर्म लगेगी, बाकी कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई। अभी थोड़ा रास्ते में रुक के ना वीडियो चेक करिए कैसी क्वालिटी है। सही है, अब वहीं कर रहा हूँ, रुका ठीक है। ओए सही का मैं देखा वीडियो देखा पैसे बनता है, यहाँ यही रुका हुआ सहारो हुआ। भाई थोड़ा सा इसकी वीडियो देख लेते हैं कैसा बन रहा है कैसा नहीं। सही वीडियो देखिए सही बनता है कि नहीं। चला भाई, वीडियो तो सही शूट हो रहा है यार। भाई ये मेरी राइड ना बहुत छोटी होने वाली है, जो कि मैंने प्रयास अरे भाई अपने घर से मतलब लक्ष्मीगंज से मैंने किया है ये राइड को लालगंज से लक्ष्मीगंज, ठीक है। बहुत छोटी होने वाली है, ट्राई करने के लिए हम लोगों ने किया है। भाई मैं अपनी गाड़ी को भगा नहीं सकता थोड़ा सा भी, क्योंकि ये जो मेरे सामने मेरा सिस्टम चल रहा है ना, ये पीछे रह जाएगा भाई अगर मैंने इसे थोड़ा सा भगाया तो। समझ रहे हो ना मेरी बात? डालना होगा, क्योंकि हम लोग क्या है कि फोटो ब्लॉगिंग चालू करते हैं, कपड़ा के बीच में किसी ने कॉल कर दिया, ठीक है। उसके बाद हम लोग कॉल के चक्कर में हमारा वीडियो कट हो जाएगा और हमको लगता है कि वीडियो वहाँ चालू है। हमारे पास 2-4 साल ऐसा ऐसे 2-4 बार हो गया, तो मैंने ये काम शुरू कर दी भाई, क्योंकि फ्लाइट दूर रहेगा तो किसी फोन आएगा ना, नोटिफिकेशन आएगा, कुछ नहीं होगा। नहीं तो बड़ी बड़ी प्रॉब्लम्स आ जाती थी, जैसे कि मुझे
भाई बच्चों को खतरनाक रिएक्शन रहता है यार, जब भी देखते हैं बच्चे ना एकदम से हंस देते हैं भाई, मुझे हंसी आ जाती है। अभी तो बच्चे 3 देखे यार, हंसी आ गई मुझे। भाई जब कोई बंदा देखता है खुद को ना, इतनी शर्म महसूस हो रही है मुझे, लेकिन कोई ना, शुरू तो करना ही पड़ेगा, चालू करना पड़ेगा और करना पड़ेगा, ठीक है। तो शर्म क्या, शर्म में भाड़ में तुम चालू कर दो। भाई सामने चेकिंग लगती है, देखते हैं चेकिंग क्या सीन रहता है। यहाँ पे चेकिंग लग जाती है यार, चलो देखते हैं। निकल जाएगी भाई, शायद नहीं है, निकल जाएगी, निकल जाएगी। भाई थोड़ा तो यहीं पे डर लग रहा था, ये किधर खत्म हो गया। यहाँ कोई मामला हो गया था। सीन सीन क्रिएट हो रहा है। भूख लागता है, भूख लागता है। हाँ क्या कहा था, रडारे मार गिरे ना, भूख सीन लागत कैसी कुछ। कोशिश पूरी रहेगी कि यहाँ पे जमीन में छोड़ दूँ भाई, कोशिश रहेगी। आप लोग अगर थोड़ा सपोर्ट कर दिए, सबसे पहले जैसे मोची की नज़र टूटे पे होती है, वैसे मेरी नज़र जमीन पे रहती है भाई। बहुत गंदा वाला बिजनेसमैन हूँ भाई इस मामले में।
बंदे आते हैं मुझसे रेस करने लगते हैं तुरंत। ये नहीं जानते ये घोड़ा है घोड़ा, एक घंटे में पीछे छोड़ के चल जाएगा, पता भी नहीं लगेगा सिलेंडर वाला का। भाई मैं मजाक नहीं करता हूँ क्योंकि मुझे पता है कि इसकी कीमत और इसकी पावर, मशीन से मजाक नहीं करते भाई, ये गाँव काट देगी। ओकी चला मार्केट की चला ढेरवा में मार्केट की चला मार्केट की।
अगर तो कुछ ना कुछ नहीं चला चला तू। हाँ हमको भी आगे मिला लेकिन हमको आगे मिल गया, तू हमको आगे मिल गया। सिस्टम इधर से जाने वाला है, मैं ओ चाचा भाई आगे तार रॉक्स चल रही है यार, खतरनाक भाई। यूनिकॉर्न दिख रही है पूरी भाई, यूनिकॉर्न दिख रही है। हम यहाँ रुक रहे हैं भाई।
सोच गए भाई अपने इलाके में, ठीक है, यहाँ शर्म लगने की ज़्यादा चांसेस है, लेकिन वीडियो तो आज शूट होगी भाई। आगे पुलिस चौकी पड़ी, देखते हैं क्या सीन रहता है। बेशरम बनना पड़ेगा भाई, शर्म करके
तुम्ही बघा भाव नाही होती नाही देत काही हाँ ए